नमस्ते सर। मेरी बोलो बोलो। अरे रोना नहीं है, अरे रोना नहीं है बहन, रोना नहीं है। सर मेरी ये पहली गुड़िया है जो कि जब से पैदा हुई थी मैंने इसको 2 महीने से देखा भी नहीं था। आप रो मत प्लीज। क्या हुआ था बिटिया को? इसको ऑक्सीजन मिला था, इसके कारण इसका ब्रेन डैमेज था अच्छा। और डॉक्टरों का कहना था कि अभी बचेगी नहीं। मेडिकेयर हॉस्पिटल में एडमिट किया था, एक दिन का 50,000 खर्चा था वहाँ पे। फिर भी डॉक्टरों ने 3 दिन रखा और उसके बाद उसको बाहर निकाल दिया और बोला कि अभी कुछ भी नहीं कर सकती, ये बलबुद्धि है। पर मैंने यहाँ से नरेंद्र चाचू के कहने से यहाँ के सर की दवाई यूज करी है, कीट डोज, ब्रेन डोज और थंडर ब्लास्टर। आज मेरी बेटी का वेट भी बढ़ गया है, वो रोटी खाने लग गई है जहाँ की वो दूध में रहती थी सिर्फ।